अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सभी वर्ष खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पीपीएससी के रिज़ल्ट के मुतल्लक है और मैं आपको बताता चलूँ कि मुख्तलिफ जो सर्कल्स थे उनका जो है वो टाइपिंग का रिज़ल्ट आ गया है। तो अभी आप उसमें अगर हम बात करें तो ये आ जाता है हमारे पास टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट ऑफ कैनाल पटवारी लोअर चनाब सर्कल शेखोपुरा ईस्ट, यानी जो शेखोपुरा ईस्ट है उसका भी रिजल्ट आ गया है। उसके साथ जो है वो टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट ऑफ कैनाल पटवारी तौनसा कैनाल सर्कल कोट अदू और तौनसा कैनाल सर्किट कोट अदू का भी रिजल्ट आ गया है। अब देखते हैं कि इसमें कितने बच्चे पास हुए हैं, कितने फेल हुए हैं, क्या कुछ रहा है। ओपन करते हैं हम तौनसा कैनाल सर्किट कोट अदू का रिजल्ट जो कि 32G2023 था। तो इसका जो टोटल पोस्ट थी वो 10 थी। उसमें 2 पोस्ट जो है वो वुमेन कोटा था, 1 पोस्ट जो है वो मिनोरिटी कोटा था, 2 पोस्ट रिजर्व फॉर द एम्प्लॉयज चिल्ड्रन जो कि जिनका बेसिक स्केल जो है 1 से 5 तक हो। तो ये 11वें स्केल की जॉब थी। अब आगे ये है कि जो कॉल लेटर है वो इनको अब इंटरव्यू के लिए आएंगे, वो SMS और जीमेल के जरिए बता दिए जाएंगे। और वो कह रहे हैं इट वाज बी एलिजिबल obligatory for the candidate to bring original academic certificate and related documents at the time of interview as being intimated them through BBSC website, SMS and email shortly। अब वो कह रहा है कि मतलब कि जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल हैं वो आपने साथ लेके जाने हैं और ये बाय ईमेल, बाय वेबसाइट, बाय मैसेज आपको जो है वो शॉर्टली बता दिया जाएगा। तो ये जी इसका रिजल्ट है। टोटल जो है वो 10 सीटें थी। तो ये दिनान ताहिर फर्स्ट नंबर पे आया है। मतलब कि ये जितना भी रिजल्ट है ये डायरी नंबर के लिहाज से है। मतलब कि जिसका पहले नंबर आता है वो पहले, जिसका बाद में वो बाद में, सॉरी, रोल नंबर के लिहाज से। तो ये सिर्फ जो है वो 28 कैंडिडेट्स 10 सीट पे शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, जिसमें 3 कैंडिडेट जो हैं है क्वालिफाइड अगेंस्ट वुमेन कोटा। ये वुमेन कोटा के अगेंस्ट भी क्वालिफाई किया है। कोई कैंडिडेट मिनोरिटी कोटा पे आया ही नहीं है और एम्प्लॉयज चिल्ड्रन पे सिर्फ 1 आया है। और उसके बाद वो कह रहे हैं कि ऑल कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्टेड इन टाइपिंग टेस्ट आर हर्बली डायरेक्टेड टू सेंड अ हार्ड कॉपी ऑफ देयर ऑनलाइन एप्लीकेशन फ्रॉम अलोंग विद 2 फोटोकॉपी सेट्स ऑफ ऑल रेलिवेंट डॉक्यूमेंट। यानी कि आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था उसकी हार्ड कॉपी करवानी और उनके 2 सेट्स जो है वो आपने डिपार्टमेंट को सेंड करने हैं विद इन 7 वर्किंग डेज आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ दिस रिजल्ट। यानी कि 7 दिन के अंदर अंदर भेजने हैं। आगे जो है वो फिलिंग विच देयर एप्लीकेशन विल बी ट्रीटेड एज रिजेक्टेड। यानी कि अगर वो मतलब कि नहीं ये ऐसा करेंगे तो उनकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्टेड कर दी जाएगी। उसके बाद वो नीचे यही बता रहे हैं कि ये रोल नंबर वाइज असेंडिंग ऑर्डर के साथ जब उन्होंने ये बनाया है और ये रिजल्ट जो है वो 3/7/2024 को अनाउंस हुआ है। तो ये आप देख लें क्या हालत है कि 10 सीटें हैं और सिर्फ 28 कैंडिडेट जो है वो पास हुए। मिनोरिटी कोटा पे 1 भी नहीं हुआ। अगर नेक्स्ट रिजल्ट की बात करते हैं तो वो हमारे पास शेखोपुरा का रिजल्ट है। शेखोपुरा में जो है वो ये 17G जो है वो 2023 है। इसका रिजल्ट देख लेते हैं क्योंकि टाइपिंग टेस्ट में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स फेल हो रहे हैं। मैंने प्रैक्टिकली परफॉर्म करके भी बताया हुआ है। आप मेरा यूट्यूब चैनल विजिट कर सकते हैं तो देख सकते हैं कि किस तरह टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करना है। एक पूरी प्ले लिस्ट है। तो ये देखें जी इसमें 37 सीटें थी, जिसमें जो है वो 5 पोस्ट रिजर्व फॉर वुमेन कोटा, 2 पोस्ट रिजर्व फॉर मिनोरिटी कोटा, 1 पोस्ट रिजर्व फॉर स्पेशल पर्सन एंड 7 पोस्ट फॉर एम्प्लॉयज चिल्ड्रन। तो ये टोटल सिर्फ जो है वो 37 सीटों पे 54 बंदे शॉर्ट लिस्ट में। हालांकि इंटरव्यू 1 सीट पे 5 का होना था। तो ये सूरत हाल है। तो जिनका भी टाइपिंग टेस्ट नहीं हुआ वो अपनी टाइपिंग को बेहतर बनाएं और उन्हें जो है वो टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने अपलोड कर किए हुए हैं चैनल पे, आप उधर से देख सकते हैं। तो ये जी ओनली 54 हैं और इसमें जो है वुमेन कोटा के 14 कैंडिडेट्स हैं, मिनोरिटी कोटा के 2 कैंडिडेट्स हैं और स्पेशल पर्सन कोटा की भी 2 कैंडिडेट हैं और एम्प्लॉयज चिल्ड्रन की 7 सीट्स हैं लेकिन 1 भी नहीं है। यही आपने करना है कि 7 वर्किंग डेज में हार्ड कॉपी बनानी है आपके डॉक्यूमेंट्स की, आपके एप्लीकेशंस की और वो डिपार्टमेंट को सेंड करनी है।
और ये जो सारा रिजल्ट है ये सेंडिंग ऑर्डर के साथ उन्होंने सेंड किया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो है वो इसकी समझ आ गई होगी। तो एट द एंड जो है वो आपसे रिक्वेस्ट है कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सकें। इसके साथ जो है वो एंड पे मैं आपको अगेन बताता चलूँ, इस पे मैंने डिटेल वीडियो बनाई है जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर को जो है वो पेपर की तैयारी कहाँ से करनी है और ये जो है वो कैसी शीट है। तो ये हम अगेन मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। ये जो है वो 62 सीट्स आई हैं जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की और इसमें जो है वो ये एजुकेशन है। और अगर आपने डिटेल वीडियो देखनी है तो वो यूट्यूब चैनल पे विजिट कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।